So, hello everyone. Welcome to another episode of Market Charcha brought to you by Three Dots. मैं हूं आपका नया होस्ट रोहित. अगर आप मार्केट चर्चा पर पहली बार आए हैं, make sure to hit the follow button because we bring a live on all things stock market every Thursday at 9 p.m. If you're listening to this on an audio platform like Spotify or Google Podcast, make sure you give us 5 stars. I read a quote this morning. The essence of strategy is choosing what not to do. With that said, let us begin tonight's market charcha on profit strategies. We will discuss things you should not do and should do in the market. I'm sure listeners ko is space se kafi insights milenge jisse wo ek rational trader ban payenge. Let me start by introducing our guest for the night. Aaj hamare saath hai Monk Brothers. Let me introduce them, starting with Utkarsh. Utkarsh has a bachelor's in business management from Cardiff University, United Kingdom, and LLB from Allahabad State University. Utkarsh is the co-founder and director of Trading Monks. He has experience of over 8 years in the market. He initially started with Forex, but now he's primarily trading in the Indian stock market. He also manages his family business. He is a big believer in creating generational wealth through market mean model, investing in Indian markets. We welcome you to the show, Utkarsh. Do take a moment to say hi to everybody. थैंक यू रोहित. थैंक यू इतना बड़ा इतना बढ़िया वेलकम देने के लिए, इंट्रोडक्शन देने के लिए. सो गाइस, इट विल बी अ फुल ऑफ लर्निंग सेशन, काफी बढ़िया सेशन होगा. लेट्स कंटिन्यू. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, वी हैव मनस. मनस हैज अ डिग्री इन एंटरप्रेन्योरशिप फ्रॉम कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज, दिल्ली यूनिवर्सिटी. ही इज अ सीएमटी लेवल 2 फ्रॉम सीएमटी एसोसिएशन, न्यूयॉर्क. मनस इज द को-फाउंडर एंड डायरेक्टर ऑफ ट्रेडिंग मॉन्क्स. ही हैज एक्सपीरियंस ऑफ ओवर 7 years इन द मार्केट, starting at a young age of 19, and now providing top stock market trading education. He is a directional trader and believes in the concept of trading the best locations with the help of technical analysis to generate returns. We welcome you to the show again, Manas. Do take a moment to say hi to everyone. Thank you so much, Rohit. It's good to be back here because we have been associated with Three Dots since a long time. We'll be here and discuss about few good things, and it's really good to be here. Good to have you again, bro. To all listeners, towards the end. Actually, Manas ki awaaz nahi aa rahi. Let me leave and rejoin. Ha, sure. Okay. So everyone, you can send your questions in our pinned tweet. We'll be taking questions at the end. So Utkarsh is back now. Hey Utkarsh, can you hear us now? Perfect. Chalo, shuru karte hain. So let us quickly first see market ke is week ke kya hal hai, and what does the next few weeks look like? Aaj Nifty closed around 17,850 levels. Aap dono ko kya lagta hai? Agle few weeks kaise rehne wale hain? बुलिश मतलब जो व्यू है फॉर निफ्टी, जब तक 18,000 के नीचे, 18,000 के 18,150 के नीचे तब तक में तो व्यू बेरिश ही है. और बट नीचे सपोर्ट है, तो निफ्टी का व्यू इतना क्लैरिटी नहीं है, बट बैंक निफ्टी का व्यू की क्लैरिटी है. बैंक निफ्टी का कल से लॉन्ग चल रहा है, आज भी उस पर लॉन्ग पे ऐड करा हुआ है. तो आई बिलीव कि ये जो स्पॉट लेवल 42,000 और जो 41,600 के पूरा जोन है ना, ये 400 पॉइंट का जो पूरा एक जोन है, ये जोन होल्ड होना चाहिए. और दिख भी रहा है लगातार नीचे से बाइंग आ रही है. फिर लुक एट द होली टाइम फ्रेम, वहां से भी नीचे से बाइंग आ रही है. डेली टाइम फ्रेम में भी ट्विजर बॉटम बने हुए हैं, कोई भी लोज इस लेवल पे एक्सेप्ट नहीं हो पा रहे हैं. सो द व्यू इज बुलिश और पोजिशन भी बुलिश है, तो मे बी दैट इज वाई थोड़ा से जो बायस इज टू द बुलिश साइड.
That's great to hear. So we can see, we are seeing good strength in Bank Nifty. Manas, आपका क्या opinion है इस पे? Moreover, I have same opinion. आज जो अगर आप last एक hour का price action देखो, it was moreover a trap for sellers. जब हमें लगा कि ऊपर की side पे breakout देखे, नीचे आ रहा है और अगर नीचे sustain करता 41,000 42,000 के नीचे अगर सस्टेन करता जहां पे एक पोजिशनल सपोर्ट भी है वो दैट वाज द लाइन इन द सैंड. अगर उसके नीचे किसी भी तरीके से सस्टेन करता तो हम सोच सकते थे यार, मेरा मेजर फोकस बैंक निफ्टी ही था, अगर उसके नीचे सस्टेन करता तो हम सोच सकते थे कि यार फर्दर शॉर्ट्स कंटिन्यू होंगे. बट आई डोंट बिलीव दैट मार्केट में ज्यादा रूम है शॉर्ट साइड पे. इट इज ऑल अबाउट द लॉन्ग्स नाउ. इट्स जस्ट दैट क्या पता मार्केट एक हल्का सा नीचे ट्रैप करके वापस बाइंग दे. दैट्स ऑल कैन हैपन. बट मैं भी पोजिशन अभी लॉन्ग साइड पे ही हूँ एंड आई थिंक डाओ भी सही चल रहा है. एंड अगर XGX देखोगे वो भी मोर ओवर फ्लैट टू बुलिश ही है. तो आई गेस इट्स ऑल अबाउट द लॉन्ग्स नाउ एंड आई थिंक निफ्टी से ज्यादा बैंक निफ्टी इज गोइंग टू लीड द वे बिकॉज बैंक निफ्टी का स्ट्रक्चर इज बहुत क्लियर. मतलब इट्स वेरी क्लियर. That's really good to hear. So we can see a good, you know, run in the next coming months in especially Bank Nifty. Great. Not only Bank Nifty, the PSU banks. मतलब अभी यहाँ से अगर जो क्योंकि ये कि make or break level है for banking and the PSU banks, Bank Nifty कोई भी sector देखे उठाक देखेगा तो 40 ये जो level है ना, this is a make or break level. अगर यहाँ पे this is the least risk location यहाँ से हम लोग buy कर सकते हैं. अगर ये breakout होता है नीचे की ओर sustain करता है तो obviously यहाँ से बहुत अच्छा fall फिर आएगा तो फिर तब देखेंगे. But अभी तो view अपना bullish ही है. Great. So, listeners के लिए एक reminder, we will be taking your questions at the end. अपने questions को 3 dots पे tweet पे जरूर लिखिए and do follow us. So, coming to the second question, coming to strategies more like, लोग जब trading start करते हैं, they don't know कैसे करना है. It is a spray and pray kind of approach. I think मैं भी personally काफी यही करता रहा कि randomly buy stocks खरीद रहा हूँ, you know, and making profit sometimes, losses sometimes. So, what are the common stock trading strategies that beginners should know about? एक बिगिनर कैसे राइट एंट्री एंड एग्जिट डिटरमाइन कर सकता है इन द मार्केट बिफोर गोइंग कि क्या करना चाहिए? लेट मी बी वेरी क्लियर कि क्या नहीं करना चाहिए. सबसे पहले जो हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था मिथ बस्टर करके, उसके अंदर डाला भी था कि जस्ट टॉकिंग अबाउट इंट्राडे पॉइंट ऑफ व्यू कि भाई जैसे होता है ना कि यार कल की डेट में किसी ने बहुत लार्ज बड़ा बिग कैंडल बना दिया तो आज जाके उस पर ट्रेड ढूंढो या गो एट 10 AM और उस टाइम पे देखो कि व्हाट द बिगेस्ट मूवर और बिगेस्ट लूजर देखो. तो ये जो सीन है ये हम लोग नहीं फॉलो करते. मतलब वी आर स्ट्रिक्टली अगेंस्ट दिस क्योंकि व्हाट वी बिलीव इन कि जो भी एक एक्सपेंशन होता है किसी भी तरीके का, जब तेजी आती है कहीं पे भी, चाहे बुलिश साइड है बेरिश साइड हो, बड़ी बड़ी कैंडल जब बनना शुरू होती है तो वो पीरियड ऑफ लो वोलेटिलिटी से ही बनना शुरू होती है. तो जब लो वोलेटिलिटी, जब ऑलरेडी 4-5% कैंडल बन गया है उस टाइम पे यू आर जस्ट आस्किंग मार्केट भाई ऐसा है, नए लोग सब ये करते हैं भाई ये तो 3% बढ़ गया है मैं एंट्री मारता हूँ और भगवान से प्रे करता हूँ कि सेम डे तो 3% और बढ़ जाए. तो जो भी प्रेइंग मोड के कहा कि ये सब करके देख चुका है तो दिस डजंट वर्क इन मार्केट एंड आई बिलीव दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट यू शुड बी चेकिंग कि भाई ये काम तो डेफिनेटली नहीं करना है. वेरी इंटरेस्टिंग. एंड मैं इसी पे ऐड करना चाहूंगा अबाउट द इंट्राडे थिंग और इवन अबाउट द स्विंग थिंग या जो भी आपने बिगिनर्स के बारे में बात की. सो आई वांट टू मेजरली फोकस अपॉन कि एक डायरेक्शन होता है ना कि आप मार्केट को देखते हो तो कैसे देखते हो. आई फील अगर कोई स्टार्ट कर रहा है ना तो चार्ट रीडिंग शुड बी द प्रायोरिटी. चार्ट रीडिंग अच्छी है अगर आप चार्ट में अच्छे जोन्स आइडेंटिफाई कर लेते हो. आई फील उससे ऊपर आप कुछ कर नहीं सकते. एंड अच्छे चार्ट्स आपका आधे से ज्यादा प्रॉब्लम शुरू सॉल्व कर देते हैं. चार्ट्स आर नॉट एवरीथिंग बट आप 50-60% आप रेस जीत जाओगे अगर आपने चार्ट्स के साथ आपने काम अच्छा शुरू कर दिया तो. सो चार्ट रीडिंग शुड बी द प्रायोरिटी. अच्छे डिमांड जोन्स, सेल जोन्स शुड बी द प्रायोरिटी एंड अच्छे या तो चार्ट रीडिंग शुड बी लाइक द फर्स्ट थिंग दैट यू शुड बी So I have a question here. Let's say chart reading is not something very simple, you know. So as a beginner, ऐसे कौन से resources हैं जहाँ से कोई भी you know chart reading सीख सकता है?
सबसे पहले तो अपना ही अब हम ही लोग बहुत अच्छे सोर्स है फ्रॉम अवर यूट्यूब चैनल सीख सकता है। और रही बात वार्सिटी विरोधा, वार्सिटी इज अ गुड प्लेस टू स्टार्ट चार्ट रीडिंग स्किल। देखो चार्ट रीडिंग हर कोई सीख सकता है, इट इज ऑल अबाउट द माइंडसेट और आप कैसे मतलब फाइंडिंग योर ग्रूव, आपके लिए क्या चीजें काम कर रही है और मोस्ट इम्पोर्टेंटली आपके लिए क्या चीज डेफिनेटली काम नहीं करती। स्टॉक मार्केट इज अ प्लेस जहाँ पे बहुत सारी चीजें बहुत सारे लोगों के लिए काम करती है, बट आपको फाइंड आउट करना है कि यार क्या चीज मेरे लिए काम कर रही है। इन ऑर्डर टू रीच दैट कि क्या चीज आपके लिए काम कर रही है, आपको सारी चीजें ट्राई करना पड़ेगा और जानना पड़ेगा ये चीजें तो मेरे लिए काम नहीं कर रही है। तो यू हैव टू चेक दोस थिंग्स आउट। तो आई वुड से कि ट्राई एंड ट्राई एंड ट्राई एवरीथिंग, डायरेक्शन खेलो नॉन डायरेक्शन खेलो, मतलब जस्ट एक महीना हर चीज में लगाओ, छोटे छोटे बेट्स लगाओ और सीखते हुए लगाओ, तब यू विल फाइंड योर ग्रूव कि हाँ भाई हमको इंट्राडे मजा आ रहा है, हमको स्विंग में मजा आ रहा है, हमको तो डायरेक्शनल में दिक्कत हो रही है, हमको नॉन डायरेक्शन करना है। तो आई वुड से कि ट्राई करके ही आप चलेगा। आप डे वन से नहीं बता सकते कि भाई जैसे आप क्रिकेट, आपको अगर गली क्रिकेट खेलते हो तो कोई मालूम होता है ये आदमी बॉलर है, ये आदमी क्रिकेटर है, हर बार ये बॉलिंग करता है, ये तो स्पिन करता है, तो एक होता है एक फेयर आइडिया लग जाता है। बट व्हेन इट कम्स टू ट्रेडिंग इट इज वेरी डिफिकल्ट, यू हैव टू ट्राई एंड ट्राई, यू हैव टू ट्राई एवरीथिंग कि भाई ये चीज मैंने करा ये काम नहीं, ये चीज मैंने करा ये काम नहीं, ये चीज मैंने करा ये काम नहीं, देन यू विल फाइंड योर पर्सनैलिटी, हाँ भाई ये चीजें मेरे लिए काम आ रही है। तो वाइल लर्निंग यू शुड बी ट्राइंग डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स, बट ऐसा नहीं होना चाहिए कि मंडे को ये स्टाइल करा, ट्यूजडे को वो स्टाइल करा, ऐसा नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा आपको समय देना चाहिए, 15 दिन एक महीना मोटा मोटा सीख के उसको अप्लाई करके करने का समय देना, उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो व्हाट इज वर्किंग फॉर यू और नॉट। वेरी इंटरेस्टिंग। So guys, small experiments करो, that's one great way to learn. Manas, आपका क्या opinion है इस चीज पे? Like, हाँ, please can you repeat the question? So we would, since you mentioned ना कि chart reading is a great way, so आपके can you hear me? Really, your voice is cracking. हाँ, अब बताओ. Is it better now? Yeah, much better. Tell me. So, आपके हिसाब से जैसे you mentioned chart reading, so according to you, how can one, you know, as a beginner start, you know, learning chart basically? Majorly, अगर मेरे को chart, जैसे अगर मेरे को chart को approach करना है, so what I'll do is, मैं ना एक basic structure से शुरू करूँगा। Basic structure for me would be the daily chart. सबसे पहले जाके यार मैं daily chart पे देखूँगा कि what is the important zones और market का trend किस favor में है। और अगर मुझे एक चीज देखनी है ना, मतलब if I want to go, if I want to trade, if I want to trade a stock, if I am picking it, I want to see a flow in the chart. Ki big candles kis taraf ban rahi hain, kya major 15-20 candles sirf choti choti ban rahi hai, to I am probably not be interested in that stock. But agar mujhe koi stock dikh raha hai jisme badi badi candles ban rahi hain, जिसमें जो मोमेंटम है वो मेजरली अपसाइड की तरफ दिखा रहा है या डाउनसाइड की तरफ पे दिखा रहा है, देन आई लुक फॉर कि मेरा पहला जोन, पहला मुझे फ्लो के बारे में पता चल गया। दूसरा जो चीज मैं इसमें देखने की कोशिश करूंगा कि व्हाट, एक फ्लो तो पता लग गया, बट व्हाट विल बी माय एक्शन जोन। अगर फ्लो में है बट वो मेरे आसपास नहीं है और प्राइस बहुत दूर भागा हुआ है, मे बी इट्स नॉट फॉर मी। या जोन में है और कंसोलिडेट कर रहा है, देन मे बी इट्स नॉट फॉर मी। व्हाट आई हैव टू सी इज कि अगर फ्लो में भी है और मेरे एक्शन जोन में भी है, बिकॉज होता है ना, मे बी इट साउंड कि ज्यादा साउंड करेगा कि इतना काम कौन करे, बट बात क्या है ना, आप दूसरों से एज अभी अपने बिजनेस में तभी ला पाओगे व्हेन यू विल बी एक्टिंग अपॉन लाइक मोर गुड थिंग्स लाइक एंड मोर फोकस्ड अबाउट द जोन्स एंड द फ्लो। सो दीज टू थिंग्स वर्क फॉर मी। पहला फ्लो होना चाहिए विच विल बी द माई गाइडिंग डायरेक्शन। दूसरा होना चाहिए कि मेरा एक्शन जोन क्या होने वाला है, कि ये भाव मेरे लिए सही है, और वो सबके लिए सही हो सकता है। मैं और उत्कर्ष पिछले चार साल से काम साथ में कर रहे हैं, बट कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा जोन सेम है और कभी कभी ऐसा होता है जोन सेम नहीं है, और पैसा वो भी बनाता है, पैसा मैं भी बनाता हूँ। तो इट्स अ पर्सनल थिंग कि अपना जोन क्लियर होना चाहिए, बाकी फर्क नहीं पड़ता है। दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग कि sometimes you both have a different opinion, but both of you are making profit. Yeah, I hope everyone's, you know, taking a note of it. Yeah. That's great. So coming to my next question, stock market, everyone knows it's a risky thing, you know, not everybody knows how to manage risks. Can you tell us few strategies that you personally use? Just say you can, you know, one can manage risk. We are, you know, talking in terms, jisse koi bhi risk manage kar sake, those kinds of strategies. Dekhiye Rohit ki
मार्केट क्या देगा ये हमको भी नहीं पता, किसी को नहीं पता, बट मार्केट मुझसे क्या लेगा ये हमको 110% पता है। तो हमको तैयारी करना पड़ता, मतलब जब भी आप ट्रेड ले रहे हो आपको आपको पता है कि व्हाट यू स्टैंड टू लूज, आपको पता है किस लेवल पे यू विल प्रूवन रॉन्ग। तो व्हाट आई फील कि इट्स नॉट अबाउट द रिस्क मैनेजमेंट, इट्स मोर अबाउट द साइकोलॉजी एंड द ग्रीड इन पीपल कि भाई ये वाली ट्रेड ना मेरे पिछले 5 ट्रेड का लॉस बराबर कर देगी, उससे प्रॉफिट कर देगी, इसलिए मैं इसमें ज्यादा अपना बेट लगा देता हूँ। इंस्टेड ऑफ बाइंग 150 क्वांटिटी लेट मी बाय 650 क्वांटिटी। तो ये जो ह्यूमन इमोशन है, ग्रीड है, मतलब जब भी आपका इमोशन हाई होगा ना इंटेलिजेंस डाउन होगा, ये फैक्ट है। आप कभी भी देखोगे हर जगह पे, मतलब इन नॉट ओनली ट्रेडिंग, हर एक जगह पे इन लाइफ इट्स अ जनरल इक्वेशन, व्हेन एवर इमोशन गोज हाई इंटेलिजेंस गोज डाउन। तो अगर आप ये देख के करोगे कि भाई ये मेरी पर्टिकुलर ट्रेड जो हमको मिल रही है इसमें जो मैं एंट्री मार रहा हूँ और ये हमारा पिछले 5 ट्रेड का लॉस कवर कर देगी, देन यू विल ऑलवेज डू रॉन्ग पोजिशन साइजिंग। ये जो जितनी भी ट्रेड्स है ना, दीज आर जस्ट यूनिक डेटा, मतलब ये जो आज की जो बैंक निफ्टी की ट्रेड है, ये कल की बैंक निफ्टी की ट्रेड से इट्स कम्प्लीटली डिफरेंट, और उसका आज की जो प्रोबेबिलिटी वो कल की प्रोबेबिलिटी से मैटर नहीं करता। व्हाट आई एम ट्राइंग टू से कि ये जो पूरा डेटा सेट है ना, पूरा का पूरा यूनिक है ये। तो आई रादर देन थिंकिंग विद द इमोशन, यू शुड ऑलवेज बी थिंकिंग कि भाई हमारे पास कितनी कैपिटल, अगर मैं गलत भी होता हूँ तो मेरे पास कितनी कैपिटल बची रहेगी। और अगर आपको, आपने देखा कि अगर आप एक रिस्क मैनेजमेंट कर रहे हो, आपको देखो हर एक ट्रेड में रिस्क है, बट अगर आपने एक कैलकुलेटेड रिस्क लिया हुआ है और आपका रिस्क लिमिटेड है, नॉट ओनली विद द कैपिटल बट विद ऑल्सो द मेंटल कैपिटल, क्योंकि सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज होता है कि भाई मे बी आपके पास बहुत पैसा बट मेंटली यू आर नॉट कैपेबल ऑफ टेकिंग रिस्क। So that is also one point you have to take care of, कि आपका you have to save your mental capital, you have to save your trading capital. तो दोनों में ही what I personally follow कि 1% का risk I follow, 1% just because क्योंकि bank nifty में trades रहती है, stocks में swings में भी trades रहती मेरी, तो I have to follow 1% rule. और इससे क्या है कि अगर मान लो मैं 3-4-5 ट्रेड मेरी लगातार गलत भी होगी ना, तो मैं अपने अकाउंट में भी मैं अपना अकाउंट कम हो जाएगा, 4% से कम हो जाएगा, बट मेंटल कैपिटल सैनिटी के साथ बनी रहेगी। बट अगर मैं यहीं पे 3-3-5-5% का रिस्क लेना शुरू करूँ और मैं 4% चार लगातार ट्रेड में डाउन हो जाऊँ विद 5% ईच, तो 20% जब डाउन होगा ना, तो मे बी मैं दूसरी कैपिटल ला के पंप कर दूँ, मैं अपने अदर चीजों से ला के कैपिटल भी पंप कर दूंगा, बट मेरी मेंटल कैपिटल डैमेज हो जाएगी और उस टाइम पे मैं ट्रेड नहीं ले पाऊंगा। सो ट्रेडर हैज टू टेक केयर ऑफ इट्स देयर ट्रेडिंग कैपिटल एज वेल मेंटल कैपिटल, एंड वी फॉलो व्हाट मेक्स यू लाइक, आप अगर नए हो, डर ज्यादा रहे हो, 0.5% स्टार्ट कर सकते हो, बट इवेंचुअली यू हैव टू रीच द पोजीशन जहां पे आप जस्टिस कर रहे हो अपने समय के साथ कि आप यहां बैठ के ट्रेड कर रहे हो, तो आप इतना रिस्क इनफ ले रहे हो ताकि आपकी ग्रोथ आगे बढ़ती रहे। तो आई बिलीव कि 0.5% और 1% इज अ गुड प्लेस टू स्टार्ट विद, और उसके बाद यू कैन फाइंड योर ओन ग्रुप कि भाई ये सेटअप ज्यादा अच्छा है, मतलब ये सेटअप पे ज्यादा कॉन्फिडेंस बिल्ड हो रहा है, लेट मी पुट 1.5% ओवर हियर, ऐसा करके आप कर सकते हो। That was a really, really insightful, Utkarsh. Manas, आपका क्या opinion? Yeah, तो मैं इसी पे build करूँगा कि एक जो मुझे point सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, that was about the maintaining the sanity, because it's about कि आप अपना process continue भी कर पाओ, आपका business भी continue कर पाओ, और ऐसा risk लो जो आपको at least अगर आप नए learner हो, at least आपको 100 मौके दे। बिकॉज पहले 10 में, पहले 15 के सेट में आप कुछ सीखोगे, फिर उसको अप्लाई करोगे, फिर अगले 20 सेट में अगर आपके पास फिर कुछ सीख, अब आपने कुछ सीख लिया उन 20 के सेट से, और आपके पास एक मौका मिलेगा कि मैं अब जो सीखा है मेरे को उसको अप्लाई भी तो करना है, फिर मैं अगला 20 सेट वापस से और अप्लाई करना चाहूंगा, और मैं फिर अगले 20 सेट में आके ट्रेड करूंगा, फिर उन 20 सेट से मैं खुश हूँ। ऐसे 20-20 सेट के अगर हम लोग ट्रेड में चलेंगे ना, और हमें मौका मिलेगा कि हम हर 20 सेट से कुछ सीख पाए, देखो यार, एक बार कैपिटल ग्लो होनी है, भाई मैंने भी की है, शायद मैंने दो बार भी, मैंने पक्का दो बार भी की है, बट वो जो 8 सेट 20-20 के मैंने जब बनाए थे ना, और मुझे हर एक सेट की अगर मैं लर्निंग देखूँ तो इट वॉज एवरीथिंग टू मी। तो ये सिर्फ लर्निंग वाला स्टेप तो था ही, बट रिस्क इतना लोग, एटलीस्ट आपके पास इनफ चांसेस खुद को देने हैं, आपकी सैनिटी खराब ना हो। अगर आप ये सोच के जा रहे हो कि पहले 20 सेट के बाद आपको सब कुछ सीख गए और आप अपना कभी खराब नहीं होंगे, तो देखो ऐसा नहीं होने वाला है। दिस इज, वी आर टॉकिंग ऑन समथिंग विच इज कॉल्ड एन इनसैनिटी। सैनिटी क्या कहती है यार, मुझे पता है मैं गलती करूंगा, चलो कोई बात नहीं, बट आई एम गिविंग माई
myself enough chances so that I can become good in something. आप दोनों ने एक बहुत इंटरेस्टिंग बात करी. रिस्क ऐसे लो जैसे जिससे आपको एक मल्टीपल चॉइसेस मिल चांसेस मिल सके. दैट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग टेक आई फील. मूविंग ऑन टू लिसनर्स, आप सब थ्री डॉट्स के पिन ट्वीट में अपना क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं एंड वील बी टेकिंग क्वेश्चंस एट द एंड एंड डू फॉलो अस. सो कमिंग टू माय नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टॉक सिलेक्शन एक बहुत ही टफ चीज है. मोस्ट पीपल इंक्लूडिंग मी डू नॉट नो हाउ टू गो अबाउट दैट. So my question is, how do you decide which stock to trade and how much to invest in each trade? Just इस session के दौरान ही अभी analysis कर रहे थे next trade के लिए, कल के लिए analysis कर रहे थे. तो I was going through my own watchlist और उसी time पे आपका question आया कि on stock selection. तो I guess Manas ने इसका answer बहुत बेहतरीन तरीके से दे दिया है. We always look for price flow. Let the price be your guiding light. आपको स्टॉक देखते ही पता चल जाना चाहिए आप बाय करना चाहते हो सेल करना चाहते हो. मतलब आपका एक जो व्यू है ना उसकी क्लैरिटी बहुत क्लियर होनी चाहिए कि भाई आपको करना क्या है. और वो पता कैसे चलेगा, आप जैसे बताया अभी मानस ने कि भाई 15-20 कैंडल आपने एक स्नैप डेली कैंडल की बात हो रही है यहाँ पे, क्योंकि वी डेली कैंडल के हिसाब से हम लोग इंट्राडे में भी ट्रेड करते हैं. तो डेली कैंडल पे आपको जाके 15-20 कैंडल देखना है, वहां पे आपको पता चलेगा. अगर आपको नंबर ऑफ ग्रीन कैंडल्स आर मोर, फ्रीक्वेंसी ऑफ ग्रीन कैंडल्स आर मोर, देन आपको बाय तरफ देखना है. फ्रीक्वेंसी के साथ साथ अगर साइजेस ऑफ द ग्रीन कैंडल्स आर बिगर, तब आपको बाय तरफ की ट्रेड देखना है. तो वंस यू हैव एस्टैब्लिश्ड योर व्यू कि भाई हमको इस पर्टिकुलर स्टॉक में, जैसे मान लो कोई भी स्टॉक जैसे बैंक बड़ौदा है, तो बैंक बड़ौदा में आपने देखा गया 15-20 कैंडल पे जो बड़े ग्रीन इन कैंडल बड़ी है और नंबर ऑफ टाइम्स दिख रही है, नंबर ज्यादा है, फ्रीक्वेंसी ज्यादा है. और जो रेड कैंडल है वो रेड कैंडल की फ्रीक्वेंसी कम है और साथ ही साथ में कोई भी रेड कैंडल का लो जो है ना कट रहा है तो एक्सेप्ट नहीं हो रहा है. तो आपको भी पता चल गया यार हमको इस पर्टिकुलर स्टॉक में बायर बनना है. छोटी छोटी कैंडल की हम लोग बात नहीं करेंगे, डोजी टोजी या छोटी कैंडल होती है ना उसकी बात नहीं करेंगे. जो प्रॉपर ग्रीन कलर की कैंडल है, प्रॉपर रेड कलर कैंडल, उसकी केवल हम लोग पिक करेंगे इस यहां पे. तो आपको एक बार जब पता चल जाता है कि यार हमको यहाँ पे बायर बनना है फिर सेलर बनना है, देन यू हैव टू वेट फॉर योर लोकेशन. और वो लोकेशन कोई भी हो सकती है, वो लोकेशन आपका सपोर्ट रेजिस्टेंस हो सकता है, वो बिग्राउंड नंबर हो सकता है, वो फिबोनाची हो सकता है, वो मूविंग एवरेज हो सकता है. तो जितना ज्यादा आप कॉन्फिडेंस बिल्ड करोगे वहां पे, उतना ज्यादा आपकी मतलब प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है उतना ज्यादा वो ट्रेड चलने के लिए. तो आप यहाँ पे प्राइस फ्लो इज इम्पॉर्टेंट. वंस यू हैव अ क्लियर डिस्टिंग्विश्ड व्यू कि हाँ भाई इस पर्टिकुलर स्टॉक में हमको बाय करना है, इस पर्टिकुलर स्टॉक में हमको या फिर दूसरे पर्टिकुलर स्टॉक में हमको सेल करना है, ऑल देन ऑल यू नीड इज अ गुड लोकेशन जहां पे आपका लीस्ट रिस्क की एंट्री बने और जहां से आपको ट्रेड मिले 2R 3R इस टाइप की ट्रेड मिले. गॉट इट. मंदस आप कुछ ऐड करना चाहोगे इस पे? No, not really. It was beautifully summarized and exact same thing. उसने सब कुछ कवर कर लिया. So, अगर आपने थोड़ा सा डिटेल में जाओगे ना, उन्होंने चार पांच बातें ना एक ही बात में कवर कर ली अबाउट एंट्री है, सेल और कहाँ पे ट्रिगर करना है, प्राइस लो कैसे पढ़ना है. तो आई फील दैट कंप्लीट एवरीथिंग. अगर वापस में अगर वापस जाके 30 सेकंड से सुनोगे ना, एंड यू कैन इफ यू कैन विजुअलाइज देम ऑन चार्ट, दैट वुड बी राइट गुड एंड बेनिफिशियल फॉर यू. मेरा एक इससे रिलेटेड क्वेश्चन मेरे दिमाग में आया. उत्कर्ष, यू मेंशन्ड अ लॉट ऑफ लाइक हमने ग्रीन कैंडल देखी, बट उसके बाद यू सेड लॉट ऑफ थिंग्स, यू नो वी कुड सी द रेजिस्टेंस एंड द सपोर्ट लेवल्स, वी कुड सी फिबोनाची एंड हार्मोनिक्स, मतलब मल्टीपल वेज. सो यू एक तरह से यू आर सेइंग कि एनी वे यू प्रेफर they all work if it works for you. नहीं, the thing is, देखो सबसे पहले फ्लो चार्ट के तरीके से चलो. हम कोई भी स्टॉक जब भी आदमी खोलता है ना कंफ्यूज हो जाता है, मैं बाय करूँ तो कहाँ पे बाय करूँ. अभी हमको पहले ये पहुंचना है कि क्या हमको ये बाय करना है. पहले हम इस कंक्लूजन पहुंचेंगे तब हम बाद में पहुंचेंगे कि भाई हमको कहाँ पे बाय करना है. समझ रहा? अभी जैसे कोई भी स्टॉक उठा के देखता है आदमी, देखता है यार यहाँ पे बाय करना है पर मैं बाय कहाँ करूँ. तो वी टेक थिंग्स स्लोली और इन अ प्रोसेस मैनर कि भाई पहले हमने कोई भी चार्ट खोल के देखा. जैसे अभी मेरे सामने रेडिंगटन खुला हुआ है, रेडिंगटन में हमने देखा कि यार पिछले 15-20 कैंडल को हमने देखा कि पिछले 15-20 कैंडल पे यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल की जो साइजेस है बड़ी हैं, रेड कैंडल की साइजेस छोटी हैं. और रेड ग्रीन कलर का ग्रीन कलर की जो फ्रीक्वेंसी है ना, नंबर ऑफ कैंडल्स आर मोर देन द रेड कैंडल्स. अगेन छोटी छोटी कैंडल जो डोजी डोजी वाली कैंडल उसकी बात नहीं करेंगे, जो क्लियर प्रॉपर जो जिसके अंदर फुल बॉडीड कैंडल उसकी बात करेंगे. फिर हमने देखा कि यार यहाँ पे जो भी रेड कैंडल जो है ना, रेड कैंडल के लो कट रहे हैं तो कोई फॉलो थ्रू नहीं आ रहा है. दैट मीन्स जो सेलर है वो नीचे मार्केट नहीं ले जा पा रहा है. तो अब हमारे पास एक चीज क्लियर हो गया, ठीक है भाई रेडिंगटन में आई एम लुकिंग फॉर अ बाय.
ठीक है, अब मेरा व्यू डिस्ट्रीब्यूशन एकदम क्लियर हो गया, क्रिस्टल क्लियर हो गया, रेडिंगटन में आई एम लुकिंग फॉर अ बाय, इट इज नॉट अ बाइंग रिकमेंडेशन, जस्ट मेरे सामने रेडिंगटन इनफैक्ट अभी खुला था इसलिए मैं बता रहा हूँ अपना वे ऑफ एनालिसिस, और उसके बाद पे देन अगेन अब हमको पता चल गया रेडिंगटन तो मेरी बाय वॉच लिस्ट में, तो हमको रेडिंगटन बाय कहाँ पे करना है। अब यहाँ पे आपका जो अभी आपने पूछा फिबोनाची और ये सारी चीजें है ना, यहाँ पे ये आएगा कि भाई ठीक है रेडिंगटन मुझको बाय करना है, अब मेरे को ढूंढना मेरे लिए लीस्ट रिस्क लोकेशन कहाँ पे है जहाँ पे मैं अपना 1% या 1.5% रिस्क करूंगा और वहां से हमको 2R, 3R, 4R की ट्रेड मिलेगी। जैसे टू बी रेडिंगटन, चलो अभी मतलब जो रिसेंट की ट्रेड में अभी जो ट्रेड थी उसका बता दें, जैसे गुजरात गैस है, गुजरात गैस अगर कोई भी डेली टाइम फ्रेम पे खुलेगा, गैस सबके सब ट्रेडर है यहाँ पे, तो सब कोई गुजरात अभी नहीं तो बाद में भी जाके खुल सकते हैं। अगर गुजरात गैस में देखेंगे द नंबर 15-20 कैंडल अगर देखोगे, लाल कैंडल की साइजेस बहुत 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 बड़े हैं, लाल कलर के कैंडल की फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है, तो एक बार हमारे सामने क्लियर हो गया ठीक है भाई हमको गुजरात गैस को शॉर्ट करना है। अब एक बार जब हमको क्लैरिटी होगी गुजरात गैस को शॉर्ट करना है, देन हमको अब देखना है कि भाई हमको ऐसी कौन सी लोकेशन है जहां पे मैं गुजरात गैस को शॉर्ट करूंगा और वहां से हमको अच्छा रिस्क रिवॉर्ड की ट्रेड मिलेगी, लीस्ट रिस्क लोकेशन कहाँ पे मेरी। तो हमने पाया लीस्ट रिस्क लोकेशन, अगर आप 495 से लेकर 500 का एक जोन खींचोगे, 500 का बैकग्राउंड नंबर भी हो गया आपका, और वो एक जोन एक रेजिस्टेंस सपोर्ट जोन है, मतलब एक सपोर्ट रेजिस्टेंस का जोन है, वहां पे जब मार्केट ने टेस्ट किया वहां पे छोटी सी कैंडल पर भी बात हुई ना कि यार हमने छोटी कैंडल जब लो कॉन्ट्रैक्शन लो वोलेटिलिटी का फेज तो वहां पे एंट्री दौड़ते हैं, तो जब आप यहां पे एक छोटी सी कैंडल बनी यहां पे 3 जनवरी को जब कैंडल बनी तो वहां पे अपने पास एंट्री है और ये ट्रेड अपने हम लोगों ने दिया भी है गुजरात गैस की ट्रेड। तो मतलब एक बार क्लियर होना है कि यार हमको बाय करना है कि सेल करना है, जब एक बार क्लैरिटी इस चीज की होगी एब्सोल्यूट सर्टेनिटी के साथ कि हमको इस पर्टिकुलर स्टॉक में बायर बन के बैठना है, फिर हमको मेरे पास सबसे लीस्ट रिस्क लोकेशन कहां पे है। हां मानस कंटिन्यू करो। मनस आप कुछ कह रहे थे? I guess मनस, थोड़ा कनेक्शन इशू है। कोई इशू नहीं है। सो वेरी वेल समराइज्ड उत्कर्ष, आई थिंक काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया आपने। ये लाइव ट्रेड मतलब ये ट्रेड दिया हुआ है, ट्रेड चल रही थी, ये सब तभी मतलब एकदम याद है ना सारी चीजें, क्योंकि सेम प्रोसेस को हम लोग डे इन डे आउट फॉलो कर रहे हैं ना। राइट राइट। Plus, I loved how you had a chart in front of you and explained exactly from that. That was spot on. So, listeners, ke liye final reminder, we'll be taking your questions at the end. Apne questions 3Dots ke pin tweet mein zarur likhiye and do follow us. Coming to my next question, बहुत से लोग कहते हैं कि न्यूज एंड यू नो ग्लोबल इवेंट्स जो होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, मार्केट्स को इम्पैक्ट करते हैं। So, do you think it is important? Plus, how do you stay up to date, on market news and other events that could impact your trades, basically? That also includes, government policy changes and everything else. यार ट्विटर सबसे बढ़िया मीडिया में न्यूज के अपडेट होने के लिए। That is true. तो अलग से न्यूज़पेपर ऐसा कुछ पढ़ते नहीं है, इट इज जस्ट दैट कि ट्विटर पे जानकारी मिल जाती है कि भाई ये फलाना फलाना न्यूज आ रही है या ये सीतारमन जी बोलने वाली हैं, तो एक आइडिया लग जाता है। बट व्हाट वी बिलीव इन चार्ट, क्योंकि जब हम कोई भी चीजें बैकटेस्ट करते हैं ना, तो जैसे मान लो अभी हमने कोई स्ट्रैटेजी में बैकटेस्ट कर रहा हूँ या स्विंग ट्रेडिंग है मैं उसको बैकटेस्ट कर रहा हूँ, इंट्राडे में बैकटेस्ट कर रहा हूँ, तो आज से जो 2 साल पहले मैंने या आज से 6 महीने पहले जाके जब मैं बैकटेस्ट कर रहा हूँ, मैं चार्ट को देख के बैकटेस्ट कर रहा हूँ। उस टाइम पे हमको पता भी नहीं था कि सीतारमन जी बोलने वाली है कि आरबीआई पॉलिसी बोलने वाली है कि जेरेमी पॉवेल बोलने वाले हैं, और इवन जब हम स्विंग कोई भी स्टॉक की बात कर रहे हैं तो हम जाके हम अगर मान लो 2-3 साल पुराना जाके बैकटेस्ट कर रहे हैं, तो उस टाइम पे हमको थोड़ी ना पता था कि यार उस टाइम पे कौन सा न्यूज आने वाला, ट्रंप बोलेंगे कि बाइडेन बोलेंगे, वी नेवर नो। तो जब हम लोग ने बैक टेस्टिंग करा है चार्ट को देख के, बैक टेस्टिंग करके जो कॉन्फिडेंस लिया है और जो एक अपनी स्ट्रेटेजी को फॉर्मुलेट करा है वो चार्ट को देख के करा है, तो गोइंग फॉरवर्ड हम उसमें न्यूज का एलिमेंट कैसे ला सकते हैं? इट इज जस्ट दैट कि यू आर टेकिंग अकाउंटेबिलिटी अवे कि हाँ भाई न्यूज है इसलिए चलो इसको ट्रेड नहीं करते, ठीक है आप ट्रेड मत करो, ये आपका वो है, ये आपकी चॉइस है, बट चार्ट विल ऑलवेज विद, और अधिक से अधिक क्या होगा 1% का लॉस होगा, जैसे मान लो कोई भी ट्रेड गलत हो गई
1% का लॉस होगा. बड़े बजट अजट डे के दिन पे हम लोग भी ट्रेड नहीं कर प्रेफर करते, बट लास्ट बजट में हम लोगों की लॉन्ग ट्रेड चल रही थी और इस बजट में भी देखेंगे. अगर अपनी लोकेशन, मैंने क्या कहा कि यार भाई अपना एक बार प्राइस फ्लो से व्यू बन गया, उसके बाद अपने पास लोकेशन होगी कि भाई दिस इज द लीस्ट रिस्क लोकेशन जहां से हम ट्रेड ले सकते हैं, तो रिगार्डलेस ऑफ बजट, रिगार्डलेस ऑफ द इलेक्शन, रिगार्डलेस ऑफ एनीथिंग, वी विल टेक द ट्रेड. बट ये है कि हाँ, वी आर एक्सेप्टिंग द रिस्क कि भाई वोलेटिलिटी बढ़ी रहेगी, मेरा कट भी जाएगा और उसके बाद मार्केट मेरे फेवर में जाएगी, वी आर एक्सेप्टिंग दैट. तो इट इज ऑलवेज अबाउट कि इफ यू आर comfortable or not. We are comfortable just because हम लोग इतने समय से एक चीज करते आ रहे हैं. आप comfortable नहीं, you can tone down your risk. अगर आप comfortable नहीं, you can completely avoid कि भाई event के time पे trade मत करो. और नॉन डायरेक्शन हम लोग करते नहीं है इवेंट के दौरान पे, हम लोग डायरेक्शनली होता है तो अपने पास क्लियर होता है भाई ये चीज टूटा तो यानी हम लोग गलत हो गए, लीस्ट रिस्क लोकेशन हुई ना अपने लिए फिर वो. Yes, अब और फिलहाल के लिए अगर फर्दर बात करें तो यहाँ पे जो बजट की वोलेटिलिटी है, I feel for the next to kick in, मतलब वो अब आने वाली है और हम जो लो विक्स मार्केट में पिछले 15-15 विक्स पे घूम रहे थे, आई गेस वो किसी तरीके से विक्स 20 तक शूट करेगी एंड करनी भी चाहिए बिकॉज ऑब्वियसली बजट आ रहा है, काफी इंपॉर्टेंट इवेंट है, डबल साइडेड प्राइस एक्शन के लिए हमें तैयार रहना चाहिए और किसी भी साइड पे जो ब्रेकआउट या ब्रेक डाउन आएगा तो आई थिंक दैट इज नॉट गोइंग टू सस्टेन एट ऑल, वेरी वेल समराइज. आई थिंक उत्कर्ष आप एक तरह से ऐसा ये भी कह रहे हो कि इट्स लाइक न्यूज के आने से पहले चार्ट पे चीजें दिख जाती है. एम आई करेक्ट ऑन दिस? Yes, everything is discounted. News discount हो जाता है, सारी चीजें. मैंने क्या कहा कि भाई अगर आप बैक टेस्ट करते हो, आप अभी आप कोई भी नया ट्रेडर आता है बुलिश इंगल्फिंग और सारी चीजें वार्सिटी सबसे सीखता है, उसके बाद जाके उसको बैक टेस्ट करता है तो वो जाके बैक टेस्ट करता है तो न्यूज थोड़ी ना खोल देता है भाई ये बताओ 13 फरवरी 2020 में कोई न्यूज थी क्या, या 14 फरवरी 2018 में कोई न्यूज थी क्या, 28 फरवरी 2016 में कोई न्यूज थी क्या. आप ऐसा नहीं करते हो ना, आप यू जस्ट रिलाई ऑन द चार्ट, यू जस्ट रिलाई ऑन कि भाई ठीक है मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया, मेरा स्टॉप लॉस कट जाता तो मैंने फिर से रीएंट्री मारनी थी, तो आप यही करते हो. तो व्हेन यू आर ट्रेडिंग इन द नाउ, व्हेन यू आर बैक टेस्टिंग, तब तक आप एक्सेप्ट कर रहे हो चलो ठीक है मैं जो चार्ट बोला मैं वही करूंगा. फिर उसके बाद जब व्हेन यू आर ट्रेडिंग इन द नाउ, आप एक आउटसाइड फैक्टर ढूंढ रहे हो कि भाई आपको एक गो अहेड देने के लिए कि मैं ट्रेड लूं कि ट्रेड ना लूं. और अगर आप जब भी आउटसाइड चीजों को ढूंढोगे तो आप यू आर टेकिंग अकाउंटेबिलिटी अवे फ्रॉम योर प्रोसेस, एंड इफ यू आर टेकिंग अकाउंटेबिलिटी अवे फ्रॉम योरसेल्फ, अवे फ्रॉम योर प्रोसेस, देन आप सीखोगे, जीतोगे, और मतलब आप जीत का भी सहारा अपने ऊपर नहीं बांध पाओगे, हार का डिगरा भी अपने ऊपर नहीं फोड़ पाओगे, तो आप सीखोगे कैसे, आप ग्रो स्केल कैसे लोगे, स्केलेबिलिटी वहां से कैसे बढ़ाओगे. बहुत ही सही, स्किन इन द गेम इज वेरी इंपॉर्टेंट स्पेशली इन ट्रेडिंग. यस एब्सोल्युटली, गुड पॉइंट, गुड पॉइंट. So, you both have like almost 7-8 years of experience. 4 years साथ में भी हो गया आप लोगों को. So, what is like the most common mistake that you guys make in your trading journey? यार तो बहुत तरह नहीं मेरे को जवाब, मैं सोच रहा हूँ कि इसमें से कौन सा वाला जवाब दूँ. और तीन बहुत सारे ऐसे mistakes हैं and majorly I feel इसे 5-7 सालों में जो बेसिक मिस्टेक्स थी वो सारी करने वाली हो गई. अब जो मिस्टेक्स चल रही हैं उनके बारे में बात करता हूँ मैं. वो मिस्टेक्स आ रही हैं स्केलेबिलिटी एंड माइंडसेट इन सब के बारे में. बट व्हाट आई विल सजेस्ट इज कि जो सारी मिस्टेक्स ओवरकम करने का यहाँ पे सिर्फ एक ही तरीका है और वो उस पर कभी भी हमको इग्नोर नहीं करना है. दैट इज ऑब्वियसली फॉर मी विल बी जर्नलिंग. कि अगर मैं मिस्टेक्स 6 कर रहा हूँ लेकिन अगर मैं उनको लर्न करके उनसे कुछ सीख नहीं रहा. मैं पहले फॉर एग्जांपल मैंने एक ट्रेड में क्वांटिटी ज्यादा ले ली, रिस्क में होल्ड नहीं कर पाया. मेरा स्टॉप लॉस 100 का था और मैंने बाय 105 पे किया, तो मैंने सोचा था 100 वुड बी द एरिया जहाँ पे मैं निकल जाऊंगा एंड मेरी क्वांटिटी इतनी ज्यादा थी कि मैं 102 पे निकल गया. प्राइस में थोड़ा डाउन दिखाया, फिर 102 के बाद वो वापस 120 हो गया. क्या अगर इसमें क्वांटिटी में थोड़ी सी टोन डाउन करके रिस्क पूरा सह जाता तो मेरा ट्रेड सही होता, बट मैंने क्वांटिटी खराब कर ली. दूसरी चीज में ये होता है मैंने ट्रेड को पहले ले लिया, मुझे जो ट्रेड 104 पे लेना था उस वो ट्रेड मैंने 103 पे ले लिया, 104 का भी आया नहीं, आई वेंट रॉन्ग. सो इन अ बैक टेस्टिंग वे वो ट्रेड तो कभी बहुत खराब हो गया. ये सारी मिस्टेक्स हो सकती है. क्या मेरा इस मिस्टेक्स का रिपीटिंग फैक्टर क्या है, इन मिस्टेक्स को
मैं कितने बार रिपीट करता हूँ, मेरे को पता चल रहा है कि हर तीसरे ट्रेड में मैं क्वांटिटी, हर दो ट्रेड मेरे सही होते हैं, तीसरे में क्वांटिटी बढ़ाता हूँ, विच इज नॉट राइट. सो व्हाट मेक सेंस इज कि थिंग्स शुड बी फॉलोड इन अ प्रोसेस्ड मैनर. एक प्रोसेस मुझे क्रिएट करना है विच आई एम गोइंग टू बी फॉलोइंग फॉर नेक्स्ट 20-30 ट्रेड्स. उसके बाद आई एम गोइंग टू री इवैल्यूएट क्या मुझे चेंज करने की जरूरत है. जब मैं जर्नल को इग्नोर करता था तो मेरे को बाद में ध्यान आता था, अरे मैं तो सेम मिस्टेक्स कर रहा हूँ और मैं भूल गया था कि मैंने ये मिस्टेक्स की थी, मतलब मैंने अपनी मिस्टेक्स से कुछ सीखा नहीं. तो जर्नल वुड रिमाइंड मी बेटा मत करो, दिस वुड नॉट बी बेनिफिशियल फॉर यू. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, वेरी वेल सेड. उत्कर्ष आपका क्या ओपिनियन है? ये बहुत ही रिसेंटली रियलाइज हुआ कि मतलब रिसेंटली बोले तो 6-8 महीना पहले रियलाइज हुआ कि द मिस्टेक दैट आई एम मेकिंग इज अफेक्टिंग मी गोइंग फॉरवर्ड. आप मतलब जैसे मान लो कोई ट्रेड आपने अच्छी ली है और आपने अपनी बेवकूफी की वजह से उस ट्रेड को खराब कर दिया, तो जैसे मान लो उस ट्रेड में आपके 1.5-2 लाख रुपए जो भी बनने वाले थे और अब आपका वो पैसा नहीं बना, ठीक है, अब मतलब क्योंकि और फिर आप जा रहे हो कोई अच्छी ट्रेड दूसरी, मतलब आपने खराब कर दिया वो ट्रेड फॉर एक्स वाई जेड रीजन, फिर आप जा रहे हो दूसरी ट्रेड ढूंढ रहे हो, उस दूसरी ट्रेड के अंदर पे आपकी ट्रेड अगेन वही प्रोबेबिलिटी चलेगी कि नहीं चलेगी. तो अगर आपने फर्स्ट ट्रेड पे बैठे होते और आपने अपने अकाउंट का मान लो 4-5% आप उस ट्रेड से एक अच्छी 3R की ट्रेड अगर आपने उससे एग्जीक्यूट करी है और 3% आपके अकाउंट का बन रहा है, तो आपको दूसरी ट्रेड जाके मुंह मारने जरूरत ही नहीं थी, पॉइंट नंबर वन. और सिंस यू आर नॉट, यू हैव फक्ड अप योर फर्स्ट ट्रेड एंड यू आर लुकिंग फॉर अ सेकंड ट्रेड, तो अब आपका मतलब यू आर फोर्सिंग द मार्केट कि भाई हमको ढेर सारी ट्रेड दो. And to be very honest, as a swing player, as a intraday trader, there is not much opportunity every day, especially for intraday and going talking about the swings. आपको हफ्ते में 1-2 अच्छी trading swing trading opportunity मिलती है, महीने में आपके पास 6-8 अच्छी ट्रेड की ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्योंकि आपने एक ट्रेड खराब कर दिया. अब आप जाके मार्केट से बोल लो ठीक है भाई सॉरी मुझको माफ करो मेरी गलती, मैंने वो ट्रेड खराब कर दिया, इट्स माई मिस्टेक, बट हमको कोई अच्छी नई ट्रेड दो. और क्योंकि अब आप एक एक नीड डेस्परेशन के मोड में आ गए कि यार बताओ उसको लियो तो उसमें हमारे 3% बनने होते ना, अब हमको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, अच्छी ट्रेड लेना पड़ेगा. मतलब व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज जो आप मतलब बी वेरी केयरफुल व्हाट यू डू इन द मार्केट, बिकॉज योर मिस्टेक ऑफ टुडे विल बी अफेक्टिंग योर एक्शंस ऑफ टुमारो. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इसलिए जो मिस्टेक को कम करो या उसकी जो इंटेंसिटी मिस्टेक्स की वो कम करो. Yeah, that's my take. आपने बहुत सही एक बात बोली, your actions of today will impact your results of tomorrow. काफी आप दोनों ने बहुत अच्छे-अच्छे अपनी mistakes बताई, काफी detail में बताई, very very interesting. So we have a few questions from the audience. Sinu Kumar is asking, there is an intense war between FIIs and DIIs. So what is your opinion on that? अगेन वही बात हुई, अकाउंटेबिलिटी हम अपने प्रोसेस से बाहर कर रहे हैं. तो ना ही FII नंबर देखते कभी, DII नंबर देखते, इवन द यूट्यूब वीडियोस जो टॉक कर इसके बारे में बात करते हैं, आज इतने 1000 करोड़ की सेलिंग हुई FII ने करी और DII ने इतने 1000 करोड़ की बाइंग करी है, और यू नो जो पूरा दिन का एक ब्यौरा देते हैं यार, वो ब्योरा में हमने खुद या तो ट्रेड लेके उस FII DII में कुछ कंट्रीब्यूशन करा है, भले अपने एक ही लॉट से करा होगा पर उस कंट्रीब्यूशन करा हुआ है, तो उसका दिन का ब्योरा नहीं चाहिए. तो गोइंग फॉरवर्ड अगेन वी स्टिक टू द प्रोसेस, क्योंकि हमको पता है इन द लॉन्ग रन स्टॉक मार्केट में आप तभी पैसा कमाओगे जब आप पास एक प्रोसेस रहेगा, क्योंकि प्रोसेस रहेगा तभी आप स्केल कर पाओगे. अदरवाइज 5-5 लाख रुपए से एक एक ट्रेड लेना और फिर उसको आप 5 करोड़ तक स्केल ना कर पाना, क्या मतलब है फिर स्टॉक मार्केट में बैठने का, समझ रहे हो आप? तो टेक अकाउंटेबिलिटी इन योर ओन हैंड्स. FII DII से कोई लेने देने नहीं है. आपने अगर बैक टेस्ट करा हुआ है तो उस टाइम पे तो आपने अगेन कहेंगे भाई जब आपने क्या देखा था क्या 23 फरवरी 2018 को FIIs ने कितना बाय किया कितना सेल किया था, या 3 जनवरी 2015 को FIIs और DIIs का डेटा क्या था, आपने उस टाइम पे जब देखा नहीं था जब आपने बैक टेस्टिंग करा था, तो गोइंग फॉरवर्ड अभी क्यों देख रहे हो? डोंट मतलब आउटसाइड फैक्टर्स को मत लाओ ट्रेडिंग में, क्योंकि आउटसाइड फैक्टर्स को आप ट्रेडिंग में लाओगे तो आप अकाउंटेबिलिटी कभी नहीं ले पाओगे, और जब तक आपके हाथ में आपके खुद की कि आपके रिजल्ट का अकाउंटेबिलिटी आपके हाथ में नहीं होगी तो आप ग्रो कभी नहीं कर पाओगे, और आप एक विशेष सर्किल में घूमते रहोगे कि भाई मैं ट्रेड कर रहा हूं पर पैसा भी कमा रहा हूं, पैसा वापस कर दे रहा हूं, मैं ट्रेड कर रहा हूं पैसा कमा रहा हूं, पैसा वापस कर दे रहा हूं, मैं ट्रेड कमा रहा हूं, यही विशेष सर्किल में घूमते रह जाओगे.
बहुत सही बोला. देखो यार, अकाउंटेबिलिटी तो लेनी ही पड़ेगी. आई होप यू गॉट योर आंसर सीनू. मोस्टली क्वेश्चंस हमने कवर कर लिए ऑलरेडी. एक क्वेश्चन और है फ्रॉम अथर्व. अथर्व इज आस्किंग हाउ डू यू हेज स्टॉक फ्यूचर्स फ्रॉम ब्लैक स्वान इवेंट्स. नॉट श्योर व्हाट ब्लैक स्वान इवेंट्स इज, पहले तो अगर आपको पता तो प्लीज एक्सप्लेन. देखो एक चीज तो कंफर्म है कि गाड़ी अगर चलाएंगे कभी ना कभी एक्सीडेंट हो गई होगा, तो दैट इज व्हाई वी मेक श्योर कि भाई रात के 3-4 बजे गाड़ी ना चलाएं. ध्यान देते हैं, पापा जी भी फोन करते हैं, बेटा रात हो गई आज मत निकलो कल निकलना. तो आप एक आउटसाइड मैकेनिज्म रखते हो ना कि भाई अपने कुछ सेफ्टी के लिए. सिमिलरली इन द ब्लैक स्वान इवेंट आप ऑलरेडी अपनी पोजीशन साइजिंग ऐसा रखे हो कि अगर आप गलत होगे तो आप 1% मार्केट को दोगे. जैसे 1% का अगर रिस्क ले रहे हो तो 1% का लॉस आप झेलोगे. बट ओकेजनली कभी ना कभी मार्केट आपको एकदम आउट ऑफ द ब्लू एक ऐसा पंच मारेगी जहां पे आप गिर जाओगे, और उन दिनों के लिए आई एम रेडी टू गिव मार्केट 3% या 4% ऑफ माई अकाउंट. क्योंकि ब्लैक स्वान इवेंट होगा ये हमको पता है, अब कब होगा इसकी कोई तारीख किसी के पास नहीं है, बट हमको इतना पता है कि भाई अगर जब होगा, क्योंकि मैं इतने लगातार महीने पैसा कमा रहा हूँ, और अगर उसमें से एक दिन पे भी मार्केट एक खराब ब्लो मारती है और मेरा 3-4% लेके जाती है तो आई विल बी ओके विद दैट. क्योंकि मार्केट ने दिया भी तो है ना 1-1% हर 2-3% हर महीने, 3-4% हर महीने के हिसाब से. तो अगर एक दिन में वो 3% आउट ऑफ द मतलब एक खराब मार्केट से ब्लैक स्वान में लेती चली जाएगी तो आई विल हैव टू एक्सेप्ट दैट. और फिर ठीक है, ऑन टू द नेक्स्ट वन. नेक्स्ट डे आएगा फिर से वही प्रोसेस फॉलो करेंगे जो अभी तक फॉलो करते आ रहे थे. फिर वही बड़ी बड़ी कैंडल देखेंगे, फिर वही सपोर्ट रेजिस्टेंस प्लॉट करेंगे, फिर कॉन्ट्रैक्शन देखेंगे, फिर बाय सेल का प्लान बनाएंगे. तो प्रोसेस इज यूजुअल. इट इज जस्ट दैट कि ठीक है जब मार्केट एक खराब झटका मारेगी झेल लेंगे उस झटके को. वेरी वेल सेड. So with this, we're coming to the end. That was truly a very fun and insightful session for I think for all of us. I think Manas and Utkarsh shared some important strategies which will help everybody in the audience become better traders. Listeners, if you are listening to Utkarsh and Manas for the first time, do follow them for more such insights.